अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। मेरा पहला वाला मशीन ख़राब हो गया है क्योंकि वो बहुत सालों से था उस लोग के पास। ये जुगाड़ से भी चला रहे थे, फिर उसको हटाना ही पड़ा। फिर हम लोग ने बहुत सारे वॉशिंग मशीन देखी, फिर जाके हम लोग ने ये मशीन ली तो हम लोग को बहुत ही अच्छा लगा। मैंने यूज़ किया तो ऑनलाइन हमने नहीं मंगाया, वो दुकान में जाके लिए थे। फिर हम देखिए कपड़ा सही होता है उसमें, और ये क्या है 10 साल की वारंटी है, 5 स्टार है इसमें, और हमको बहुत अच्छा लगा। अभी तो बारिश का मौसम है, कपड़े